अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मसफेल और फिर हाजिर हैं एक न्यू वीडियो के साथ। आज की वीडियो की ब्लॉग नहीं है, ठीक है। और ये छोटी सी वीडियो होगी, मुकम्मल देखना है ये वीडियो। इसमें मैं आपको बताऊंगा कि अगर किसी को हिचकी लग जाती है ना, हिचकी, ठीक है, तो वो कैसे ख़त्म की जाती है। तो मेरी काफ़ी दिनों से ना तबीयत ख़राब थी। मेरा जो कोलेस्ट्रॉल लेवल था वो ज़्यादा हो गया था और मेडिसिन की वजह से ना गर्म मेडिसिन में खा रहा था। तो जैसे मैं मेडिसिन खाता, ठीक है, मुझे हिचकी लग जाती। 2-3 दिन से ना मुझे ये मसला था हिचकी का। तो मैं डॉक्टर के पास गया, उसने मेडिसिन दी हिचकी ख़त्म करने के लिए। वो 1-2 मिनट के लिए रुक जाती है, ठीक है, 5 मिनट के लिए रुक जाती, फिर वो सेम प्रॉब्लम ना। तो मसला यही था कि 2-3 दिन हो गए मुझे हिचकी लगी रही। अच्छा, मेरी आदत ये है कि कोई भी चीज़ सीखनी हो, ठीक है, मैं यूट्यूब का सहारा लेता हूँ। कोई कोर्स हो, कोई भी चीज़ होना, मैं यूट्यूब से सर्च कर लेता हूँ कि यार ये चीज़ कैसे है। तो हिचकी से मैं काफ़ी ज़्यादा परेशान था, 2 दिन से लगी हुई थी। मैंने यूट्यूब पर सर्च किया कि हिचकी कैसे ख़त्म करते हैं। तो एक आदमी मौलवी साहिब है, उनकी वीडियो आई, वो मैंने ओपन की और ओपन करते ही मैंने सोचा कि यार चलो करके देख लेते हैं, ट्राई करते हैं। उन्होंने ना बताया हुआ था, वो मैं आगे वीडियो प्ले कर दूँगा जो उन्होंने बताया। तो मैंने सेम ऐसे ही किया। बिलीव करें कि करते करते मुझे लगता है मुझे 2 मिनट शायद होंगे, 2 मिनट के अंदर मैंने ये काम किया और मेरी हिचकी का पता ही नहीं। और अल्लाह का शुक्र है, आज 2 दिन गुजर गए हैं, हिचकी का कोई नामो निशान नहीं। मैं मेडिसिन भी यूज़ कर रहा हूँ, सब कुछ कर रहा हूँ, लेकिन हिचकी नहीं। पहले यह था कि मैं मेडिसिन भी यूज़ कर रहा था, ठीक है, और जैसे मेडिसिन खाता हिचकी की, तो स्टमक का प्रॉब्लम है मुझे, तो हिचकी बहुत ज़्यादा लग जाती है। एक छोटी सी वीडियो थी, सोचा कि काफ़ी ज़्यादा लोगों को ये मसला होता है, आपके साथ शेयर करो। अगर पसंद आई हो वीडियो तो कमेंट करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़। सकता है या कोई दूसरा शख्स भी ये अमल उसके लिए कर सकता है। अगर वो खुद करे तो वो घुटनों के बल बैठकर अपने दोनों हाथों को ऊपर ऐसे उठा ले और आंखें बंद करके 3 मर्तबा अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, 3 मर्तबा अल्लाह अकबर कहकर 3 बार इस अमल को करके अपने ऊपर दम कर ले और ठीक हो बैठ जाए, हिचकी खत्म हो जाए। इंतहाई आसान और मुजर्रब किस्म का अमल है। अगर कोई खुद से ऐसा ना कर सकता हो तो कोई दूसरा बंदा उसके हाथ ऊपर उठा के उसके सर के ऊपर हाथ रख के 3 मरतबा अल्लाह अकबर का विर्द कर दे। इंशाअल्लाह अज़ीम 1 मिनट के अंदर अंदर हिचकियों से निजात मिल जाएगी।